ताज्या घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी आमचं मी साक्षीदार हे चॅनल सबस्क्राईब करा करंजाडे येथील कोठारी इंटरनॅशनल स्कूलचे पनवेल पालिका आयुक्त गणेश देशमुख यांच्या हस्ते उद्घाटन करण्यात आले यावेळी करंजाडेचे सरपंच मंगेश शेलार यांच्यासह दीपक कोठारी चेअरमन नितेश कोठारी व्हाईस चेअरमन आरती कोठारी चेअरपर्सन यासह अनेक मान्यवर उपस्थित होते समाजातील प्रत्येक घटक हा सुशिक्षित असावा हे स्वप्न स्वर्गीय मनसुखभाई कोठारी यांनी पाहिले होते समाजात शिक्षणाचा प्रसार व्हावा हो यासाठी त्यांनी अनेक संस्था स्थापन करून त्यांचे स्वप्न पूर्ण केले शिक्षणाचे महत्त्व पटवून देण्यासाठी त्यांनी अनेक शाळा सुरू केल्या मनसुखभाई कोठारी नॅशनल स्कूल पुणे कोठारी स्टार्ज कोठारी इंटरनॅशनल स्कूल इंद्रायू अकॅडमी या शाळेद्वारे त्यांनी शिक्षणाचा प्रसार सुरू केला कोठारी इंटरनॅशनल स्कूल ही नोएडा पुणे मुंबई येथे आहे करंजाडे येथे सुरू करण्यात आलेल्या कोठारी इंटरनॅशनल स्कूल मध्ये चांगल्या दर्जाचे शिक्षण देऊन विद्यार्थ्यांना संस्कारी बनवणार आणि उच्च शिक्षण देणार असल्याचे यावेळी सांगण्यात आले आयुक्त गणेश देशमुख यांनी करंजाडे हे भविष्यातले खारघर असल्याचे सांगितले व या ठिकाणी शाळा सुरू केल्याबद्दल शाळेचे आणि कोठारींचे अभिनंदन केले आज शाखा पनवेल रही आप बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है ये माहौल देख के हमारे नाम को देख के हमारी इज्जत को देख के जो हमने पहली स्कूल 2006 में खोली थी उसका प्रतिबिंब हम लोगों को दिख रहा है यहाँ पर कि एक पेरेंट्स अभी आए हैं खाली दिल्ली से इतनी बातें कर रहे थे कि मैं दिल्ली से स्पेशली आया हूँ अपने चाइल्ड को बॉम्बे में एडमिट कराने के लिए क्योंकि दिल्ली का वेडर हमको सूट नहीं कर रहा इतनी तारीफ इतना हम इतना आपको प्रॉमिस कर सकते हैं कि यहाँ पर जो भी कॉरिकुलम होगा जो भी एजुकेशन होगा बेस्ट टू बेस्ट होगा कई स्कूलें पचास बच्चे साठ बच्चे क्लास में पढ़ाते हैं हमारे यहाँ वो सिस्टम नहीं है हम चौबीस या पच्चीस बच्चों को पढ़ाते हैं हमारे यहाँ बच्चों को हम बहुत ही अटेंशन देते हैं और बच्चे जो भी हमारे यहाँ से निकलते हैं नोएडा से या पूना से सब आईआईटी या उस तरफ के निकलते अच्छे अच्छे में अच्छी शिक्षा है जो आज के हिंदुस्तान की जरूरत है वो जरूरत को समाज को देना बहुत जरूरी है उसको हम दिया डायरेक्टर ऑफ शुभे भविष्यातलं खारगर आहे असं कुणी झाल्याला हरकत नाही हा अत्यंत महत्त्वाच्या जाग्राफीच्या लोकेशनवर बसलेला हा रोड आहे आणि इथे शाळेत फार गरज होती त्यानिमित्ताने या शाळेचं संचालकांचं निश्चितच कौतुक आहे अत्यंत उत्कृष्ट असं इन्फ्रास्ट्रक्चर शाळेने निर्माण केलेलं आहे विद्यार्थ्यांना पालकांना याची चांगल्या प्रकारे उपलब्धी होती होती शाणी तो ने फीससुद्धा एक माफक जिन्हें को लेना नहीं अभी मेरा अपेक्षा व्यक्त मैं हरकत नहीं एक चांगलिया इन्फ्रास्ट्रक्चर एक चांगली शाला अपने शहरा में लगन इतना उपलब्ध हो निश्चित अभिमा की सर्जा सा आनंदा यह संस्थेला मैं प्रगति सात धन्यवाद धन्यवाद कोठारी इंटरनैशनल स्कूल की जो कई सारी उनमें से आप पनवेल में एक शाखा का आज आप उद्घाटन करने जा रहे हो तो सबसे पहले दर्शकों को इंस्टीट्यूशन के, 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 तो के साथ हम चाहते हैं कि नोएडा में जो हमने स्कूल स्टार्ट किया था सिर्फ एक ही हमारी इच्छा थी कि हम बच्चों को अच्छे से अच्छा शिक्षण प्रदान कर सके इसके बाद हमने पूना में स्टार्ट की अब हम पनवेल की तरफ आए हैं और मुझे करंजने की जब ये जगह देखी तब इसलिए लगा कि यहाँ के बच्चों को शिक्षा की ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि साउथ बॉम्बे में और बांद्रा में जू में बहुत सारी स्कूल्स हैं जो बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे रहे हैं यहाँ के बच्चों के भविष्य के लिए हम लोगों को विचार आया इसलिए हमने करण में हमने अच्छी जगह का वो किया और मैं मैं ये गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि ये स्कूल में पंद्रह साल से मैं हम लोग यही प्लान कर रहे हैं कि ये हमारा फुल ए स्कूल हम एआर इंडिया की फैसिलिटी दे रहे हैं हम यहाँ पे टोटल आई टी पे जोड़ दे रहे हैं हम यहाँ रोबोटिक्स सिखा रहे हैं हम यहाँ कंपोजिट लेव फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सारे सारे लैब हम अलग से बनाने की कोशिश कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि हर हमारे स्कूल से एक अब्दुल कलाम जरूर निकले ये हमारी दिल से इच्छा है मैडम इस स्कूल में किस किस टाइम के सिलेबस होंगे जिसका लाभ यहाँ के स्टूडेंट्स ले सकते हैं uh, यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्कूल में हम लोग सी बी एस ई करिकुलम से चालू करेंगे एंड डाउन द लाइन होपफुली आई सी एस सी करें या केब्रिज करें हम लोग के नोएडा स्कूल में हमारे पास केब्रिज एज वेल एज आई पी अगले साल चालू हो रहा है और सी बी एस so, सी सो फिलहाल यहाँ पे हम सी बी एस करिकुलम से चालू रहे हैं आपकी कुल मिलाकर कितनी स्कूल्स हैं और सारे स्कूल्स मिला के विद्यार्थियों को आप हो। ये हम रनिंग, लग, फुल स्कूल है। एक नोएडा में, दो में, और ये में. स्कूल जो पहले के उनको तुक तुक अपने पास हजार से ज्यादा बच्चे यहाँ पर काफी दूर से लोग बच्चे आएंगे कई कामोडे से आएंगे खालगढ़ से आएंगे बहुत दूर से लोग उनके लिए क्या सुविधा है हम लोग यहाँ पे उनको बस फैसेलिटी देने की का विचार है जिनको जरूरत हो बस फैसिलिटीज उनको बस फैसिलिटी मिली जाएगी किसी को अगर स्मॉलर गैदरिंग है तो वहाँ पे हम लोग स्मॉल बस या मिनी बस या टैक्सी की व्यवस्था करके देंगे एंड जितने ज़्यादा कहीं से बच्चे है, भी बच्चे हैं वी हैव फुल कैपेसिटी टू टेक मिली है नई मुंबई रायगढ़ में बहुत सारे स्कूलें खुले हुए हैं आप लोगों को इसका ज्यादा नहीं होगा पहले आपने खोलने के पहले ही तो उस स्कूलों से और अपने स्कूलों में आपने क्या-क्या मतलब रखा कि जो हमें को बता सके, नया क्या है ऐसा मैंने आपको बताया नया यही है कि मैं टोटल आईटी पे हम लोग किस पे काम कर रहे हैं हमारी स्कूल में 25 का रेशियो है और स्कूलों में 40 बच्चे हैं हमने यहाँ पे यहाँ सब देखा है 40 के साथ में एक टीचर है हम 25 बच्चों पर एक टीचर दे रहे हैं और एक मेड जो हेल्पिंग हैंड रहेगी बच्चों को बाथरूम लाना ये करना वो करना और गेम्स में भी और फैसिलिटीज जैसे कि किट्स, मुझे नहीं लगता है कि आई एम के के बॉम्बे में भी किसी के पास है हम बच्चों को शुरू से ही टैप किट्स की सुविधा भी दे रहे हैं मैं आपको जरूर अभी राउंड पे ले जाती हूँ छोटे छोटे बच्चों को कंप्यूटर कम्प्यूटर छोटे जूनियर से, से तक ने आपने तो चालू किया है इसके आगे का आपका क्या प्लानिंग है हम आगे ट्वेल्थ तक की पूरी प्लानिंग अगले साल को ट्वेल्थ भी स्टार्ट कर देंगे और इन नियर फ्यूचर अगर बच्चों ने हमें अच्छा रिस्पांस दिया और पेरेंट्स ने हमारा साथ दिया हम अब अब मैं चाहती हूँ कि जो भी एडमिशन होंगे वो हमारे बी आई इसका परिवार हो जाएगा उनके सहयोग से आगे मैं जरूर कैम्रेज की स्थापना करना चाहती हूँ कि बच्चे मोर एंड मोर अगर फॉरन में भी जाना चाहते हैं और अपना भविष्य जमाना चाहते हैं तो वो जरूर अपना भविष्य क्या अपील करना चाहेंगे यार आने वाले जो बच्चे आपकी हैं या आपके यहाँ शिक्षा ले इसके लिए आप क्या अपील करेंगे मैं यही अपील करूँगी कि मैं उनके साथ मेरा बेटा हम लोग दिन रात मेहनत करते हैं और उन बच्चों के साथ और उन पेरेंट्स के साथ हम दिन रात खड़े हम चाहेंगे वो अब मेरे बच्चे हैं बल्कि पेरेंट्स के साथ करें उनकी प्रॉब्लम हर प्रॉब्लम तुरंत सॉल्व की जाएगी विदिन ट्वेंटी फोर आवर्स काय सांगाल आज तुम्ही सरपंच असलेल्या ग्रामपंचायतीच्या हद्दीमध्ये एक इंटरनॅशनल स्कूल येत आज उद्घाटनाला तुम्ही स्वतः या ठिकाणी जातीने उपस्थित आहात एकंदरीतच कोठारी इंटरनॅशनल स्कूलच्या आजच्या उद्घाटनाच्या दिवशी तुमच्या मनामध्ये काय प्रतिक्रिया काय सांगाल नक्कीच कोठारी इंटरनॅशनल स्कूलचं आज उद्घाटन झालंय त्याबद्दल आम्हाला सर्व आनंद वाटतोय खरोखर करंजेमध्ये स्कूलची अपेक्षा होती एक एखादी मोठा इंटरनॅशनल स्कूल व्हावा आता इंटरनॅशनल स्कूल होते त्याबद्दल कोठारींचे सर्व सर्वांचे अभिनंदन करतो माझ्या करंजाडे टीमवाजी हो करंजाडी आग्रेवासून सर्वांचे कोठारींचे अभिनंदन करतो काही खरोखर गरज होती करंजाडी इंटरनॅशनल स्कूलची काही करंजाडे मधले आमचे मुलं होती ती बाहेर जायची होती जा न्यू पडण्याला जायची होती जा महात्माला जायच होती डी एस सी ला येणाचा त्रास होत होता त्यामुळे मुलं झाला त्याबद्दल आम्ही सर्वांचे अभिनंदन म्हणतो कोठारींचे आणि खरोखर गरजेचे होते आम्हाला कोठारी स्कूल Uh, सरपंच साहेब आता तुम्ही करंजाडी होणाऱ्या विकास कामांच्या अनुषंगाने एक छान मुद्दा uh, एक अत्यंत उत्तम काम तुमच्या मार्गदर्शनाखाली होत त्याच्याबद्दल काय सांग नक्कीच आम्ही मागे पर्याय पाच चार मी ब्रिज होता टाटाचा तो ब्रिज काय काय अपघातामुळे पडलेला आहे आम्ही आमदार महेश बाजी यांच्या पाळत असाल तर पाटाट पूर्ण करून तो ब्रिजही मान्य केलेला आहे तो लवकर लवकर ब्रिज होऊन जाईल चालू दर्शकांना काय सांगाल मुलांनी या शाळेमध्ये येण्यासंदर्भात त्यांना काय आवाहन करा नक्कीच मी सर्वांना पालकांना सांगेल का बाहेर कुठं ऍडमिशन घेणे कोटारी स्कूल मध्ये घ्या कोटारी इंटरनॅशनल स्कूल आहे आणि तिथं शिकवण पण चांगली दिली असते बाकी त्यांच्या इतर इतर गोष्टी चांगल्या खूप चांगल्या बाकी जे फीचा झाला तर मी कोटारीशी चर्चा करून त्यांची फी कमी करण्यासाठी स्टार्टिंगला फी कमी करण्याचा प्रयत्न करू आपण म्हणलं की बाहेर कुठं जाण्या एकशे कोटारी मध्ये घ्या काही आपला मुलगा हा शिकला तर पुढे आपल्यासाठी चांगला आहे म्हणून शिकणे गरजेचं आहे आणि तो शिक्षण पण चांगल्या क्वालिटीची कोठरी देते की मी त्यांच्याशी करून फिरतो आणि कुठं काय प्रॉब्लेम तर आम्ही नक्कीच मार्ग काढू पण नक्कीच सर्व पालकांना मी विनंती करतो का कोठारी स्कूलमध्ये ऍडमिशन घ्यावी